डॉल्फिन फिश के जेसिका पर हमला करने के बाद जेसिका के आखिरी अल्फाज यही हुए होंगे, जो था मेरा सबसे वफादार दोस्त न जाने वो कैसे बेवफा बन गया, जिसे मैं समझती थी अपने जीने का मकसद वही मेरी मौत की वजह बन गया। जेसिका वो लड़की थी जिसने एक डॉल्फिन फिश के बच्चे को पाला था। जेसिका इसको खाना खिलाती, इसको ट्रेन करती, इसके साथ खेलती कूदती रही। जेसिका इसे दुनिया की सबसे मासूम मखलूक समझती थी। लेकिन एक दिन सब कुछ बदल गया। जेसिका रोज की तरह पाउंड में उतरी, लेकिन उस दिन डॉल्फिन का रवैया कुछ अजीब था। वो खामोश था, घूम रहा था और फिर अचानक इसने जेसिका